रेक्टिफायर। नाउ द क्वेश्चन इज, चलो हमारे पास एक रेक्टिफायर था ऑलरेडी, हाफ ईयर रेक्टिफायर था, तो हमने एक दूसरा रेक्टिफायर क्यों डिजाइन किया? आउटपुट भी वही आ रहा है, आउटपुट भी हाफ ईयर आउटपुट ही आ रहा है। व्हाट इज द पॉइंट फॉर गोइंग टू दिस रेक्टिफायर, मॉडिफाइड प्रेसिशन रेक्टिफायर? क्यों हम ये मॉडिफाइड प्रेसिशन रेक्टिफायर डिस्कस या डेवलप किया था? कौन सा ऐसा पॉइंट था दैट वॉज बॉदरिंग अस इन प्रेसिशन रेक्टिफायर? यस, प्रेसिशन रेक्टिफायर इन अ सेंस जो हमने प्रीवियस स्लाइड में जो सर्किट देखा था, यस दिस इज अ प्रेसिशन रेक्टिफायर। व्हाट वाज द प्रॉब्लम दैट वी आर फेसिंग सच दैट वी हैड टू डिस्कस दिस मॉडिफाइड प्रेसिशन रेक्टिफायर? व्हाट वाज द प्रॉब्लम? स्लू रेट? नॉट एग्जैक्टली स्लू रेट, मैंने इसको ये इस टर्म्स में एक ऑफ एक्सप्लेन किया था, बट एग्जैक्टली है क्या बताइए एक बार, व्हाट वाज द प्रॉब्लम? Yes, anyone? Achha. See, this is just a revision that we are doing. ठीक है? अब मुझे बताइए, this is the end of the positive half. Positive half यहाँ पे end होने वाला exactly. ध्यान से देखें आप एक बार. Let this instant be A. Instant A exactly आपका just before the positive half is going to end. What is the output of the op-amp? Op-amp का output कितना होता है बताइए? What is the output of an op-amp? When I say output of an op-amp, this is V0 dash. आपको ध्यान देना है कि V0 dash is the output of an op-amp and this V0 is the output of a rectifier. Is that clear? You cannot call this V0 as the output of a op-amp. This V0 dash is the output of an op-amp. तो मुझे बताइए, what is this V0 dash for the positive half? 0.7. Come on, it is not 0.7. It is not 0.7. Yes, it is positive. It will be a positive quantity. Okay, positive kitna hoga ye bataiye. What would be the value of this positive value? This will be a very large value, right? Bahut zyada hoga ye. Yes, this will be a very large value. For suppose maan lete ki input ka jo peak hai, input jo hai, that is the range of millivolts. That is in the range of millivolts. And A हमें पता है कि it is in the range of mega 10 to the power of 6. अब मुझे बताइए, when I say very large, what is the output value that you'll be having? Milli multiplied by this 10 to the power of 6. That will be in the range of 10 to the power of 3. Right? हाँ या ना बताइए एक बार, that will be in the range of 10 to the power of 3 volts. अब मुझे बताइए, इस terminal पे क्या 10 to the power of 3, 1000 volts होगा या कितना होगा? प्लस वी सेट, यस दैट इज प्लस, यस प्लस वी सेट। मान लो कि प्लस वी सेट हमारा 15 वोल्ट्स है, दिस इज प्लस 15 वोल्ट्स, दिस इज प्लस 15 वोल्ट्स, ओके। एंड यहां पे देखिए, नथिंग बट पॉइंट ए पे, पॉइंट ए पे जब एग्जैक्टली ये पॉजिटिव हाफ खत्म होने वाला था, आउटपुट जो था मेरा, आउटपुट जो था ऑफ एन ऑप एम्प, ऑप एम्प का जो आउटपुट था दैट वाज एट प्लस वी सेट। I hope this point is clear. Hello. ठीक है, at point A. अब मुझे बताइए at point B. What is point B? Right after the zero, nothing but जैसे ही positive half खत्म हुआ, instantaneously negative half में enter हो गया। तो उस time पे आपका output कितना होगा बताइए? मैंने ऐसे output, output of op amp. Of op amp. कितना होगा? माइनस वी सेट। इट इज क्लियरली एविडेंट इन द सर्किट, राइट? यहाँ पे कितना होगा? माइनस 15, विच इज माइनस वी सेट। सो एग्जैक्टली एट पॉइंट बी आउटपुट कितना हो रहा है आपका? आउटपुट इज माइनस वी सेट। सो दिस ट्रांजिशन हैज टू हैपन इंस्टेंटेनियसली। देखो यहाँ पे जैसे ही जीरो क्रॉस करता है, जैसे यहाँ पे जीरो क्रॉस करेगा, प्लस वी सेट से माइनस वी सेट में इट शुड गो इंस्टेंटेनियसली। इतना तो आप लोग को समझ में आ रहा है? Hello. Okay, this should happen instantaneously. So what is happening over here is, but hamara jo circuit hai, it will have some delay. It is not going to happen instantaneously, right? So because of that, what happens? Though this ye jo disturbance hoga, that is very minimal. Bahut hi halka sa disturbance hota hai, but still, that is a point of consideration. That is a point of consideration. That is
from plus 3 sat to minus 3 sat. So it will take some time. So what happens is you might find some distortion at these ends. कहाँ पे? जहाँ पे the transition is happening. So exactly जो हमने यहाँ पे sinusoidal draw किया है, you may not get exactly the sinusoidal waveform. So you might have some distortion. So that is the problem over here. समझ में आ रहा है आप लोगों को? Is this point clear? So this is the problem. So that is the reason why we go for this precision, modified precision rectifier. मैंने बताया था यार point. You should know all these things. Fine. So I need not explain for the positive half. आप लोग को पता ही होगा शायद. Yes. Hello. Okay, fine. चलो. तो एक्सप्लेन कर सकते हैं पॉजिटिव हाफ के लिए कैसे ऑपरेट करेगा क्विकली फटाफट को एक्सप्लेन कर सकते हैं इसको कि पॉजिटिव हाफ में सर्किट कैसे ऑपरेट करेगा नाउ वी हैव टू पार्ट्स पार्ट 1 एंड पार्ट 2 पार्ट 1 में पॉजिटिव हाफ एंड पार्ट 2 में नेगेटिव हाफ यस एनीवन सर डी1 ऑन कंडीशन में रहेगा ऑन यस वेरी गुड गो अहेड गिव अस नेगेटिव फीडबैक यस वेरी गुड इट इज रिटन हियर नेक्स्ट उसके बाद then we can apply virtual ground yes very good so v plus will be is equals to v minus okay uska output jab draw karenge to wo zero aa jayega output jo hum draw karenge zero aa jayega no. yahan tak to apne as it is yahan pe jo to apne bata diya uske baad jo points batane the apne bataye is anyone vago यहाँ पे माइनस जीरो पॉइंट सेवन वेरी गुड यस सो अब हम डी2 का स्टेट डिसाइड करेंगे यस वेरी गुड माइनस जीरो पॉइंट सेवन हो गया तो ये डायोड क्या हो जाएगा डी2 ओपन दिस विल बिकम ओपन सर्किट दिस विल बिकम ओपन सर्किट एंड ये जो ब्रांच है बताइए जो रेसिस्टिव ब्रांच है क्या इसमें कोई करंट फ्लो करेगा विल देयर बी एनी करंट फ्लो दिस रेसिस्टिव ब्रांच नो ओके एंड आपका जो आउटपुट होगा that will be zero only that will be zero only nothing but positive half ke liye hamara jo output ho output jo hoga that will be zero volts only so that is what it is okay negative half ke liye d1 ko assume karenge as on but hame pata chalega ki d1 jab on hoga to kcl satisfy nahi karega so obviously d2 should conduct and this should be the conductive path सो पॉजिटिव हाफ में डी1 कंडक्ट करेगा नेगेटिव हाफ में डी2 कंडक्ट करेगा एंड जब डी2 कंडक्ट करेगा सर्किट कैसा दिख रहा है बताइए एक बार मुझे हाउ इज दिस सर्किट लुकिंग लाइक शॉर्ट सर्किट हो गया ये डायोड बता दीजिए रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस इजंट इट लुकिंग लाइक एन इनवर्टिंग एम्पलीफायर यस सर यस इनवर्टिंग एम्पलीफायर का आउटपुट क्या होता है माइनस R2 / R1 * V in एंड व्हाट इज R2 एंड R1 बोथ आर इक्वल R है यहां पर भी R है सो इट कुड बी माइनस ऑफ VI ओके सो ये हमने देखा था तो अगर मुझे इसको गेन बढ़ाना है नथिंग बट गेन कितना है यहाँ पे गेन इज 1 ओवर हियर अगर गेन मुझे बढ़ाना होगा तो ये जो रेसिस्टेंस है नथिंग बट ये जो रेसिस्टेंस है दैट विल बी 2 टाइम्स दिस रेसिस्टेंस यस ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमने फुल वेव रेक्टिफायर डेवलप किया था ओके फुल वेव रेक्टिफायर तो दिस इज व्हाट वी हैव दिस इज द इनपुट सिग्नल गेन जब मैं डबल कर दूंगा सो दिस इज द आउटपुट आई विल गेट पॉजिटिव हाफ में जीरो था नेगेटिव हाफ में माइनस ऑफ VI लेकिन गेन को जब हम डबल करेंगे इट विल बिकम 2 टाइम्स VM अगेन 2 टाइम्स VM इन दोनों सिग्नल्स को यूज करके मुझे फुल वेव रेक्टिफायर डेवलप करना है कैसे कर सकते हैं बाय सिंपली एडिंग दीस टू सिग्नल्स इन दोनों सिग्नल्स को ऐड करो क्या मिलेगा विल यू बी गेटिंग दिस सिग्नल और नॉट यस यस सो फुल वेव रेक्टिफायर कैसा होता है सो इफ यू आर आस्क्ड कि व्हाट इज अ फुल वेव रेक्टिफायर यूजिंग अ प्रेसिशन रेक्टिफायर दिस इज हाउ यू कैन डेवलप इनपुट प्रेसिशन रेक्टिफायर का आउटपुट इज वन ऑफ द इनपुट्स टू द एडर दूसरा इनपुट क्या होगा सॉरी दूसरा इनपुट टू द एडर विल बी द इनपुट सिग्नल इटसेल्फ एंड आफ्टर दैट यू विल गेटिंग द फुल वेव रेक्टिफाइड आउटपुट ओके ट्रायंगुलर वेव जनरेटर वी हैव सीन
ट्रायंगुलर वेव जनरेटर, दिस इज अ सिंपल ब्लॉक डायग्राम, स्क्वायर वेव जनरेटर, इंटीग्रेटर एंड फाइनली यू हैव अ ट्रायंगुलर वेव. क्लियर? बस इंटीग्रेटर का सर्किट ये है. व्हाट इज द सर्किट ऑफ एन इंटीग्रेटर? दिस इज आर एंड दिस इज सी. डिफरेंशिएटर का सर्किट कैसा होता है बताइए एक बार. व्हाट इज द सर्किट ऑफ अ डिफरेंशिएटर? व्हाट इज द सर्किट ऑफ अ डिफरेंशिएटर? मैंने बताया था आप लोग को, मैंने सर्किट बताया था एंड आस्क्ड यू पीपल टू ट्राई दैट. व्हाट इज द डिफरेंस दैट यू विल ऑब्जर्व इन द डिफरेंशिएटर? क्या हम वहां पे कोई दूसरे कंपोनेंट्स यूज करेंगे या सेम कंपोनेंट्स यूज करेंगे? सेम कंपोनेंट्स यूज करेंगे. फाइन, द ओनली थिंग दैट यू नीड टू सी ओवर हियर इज दिस इज इनपुट. यहां पे आएगा कैपेसिटर और यहां पे आएगा आपका रेसिस्टर. नथिंग बट यू विल बी इंटरचेंजिंग दीस टू. इन दोनों को इंटरचेंज करेंगे, दैट टर्न्स आउट टू बी योर डिफरेंशिएटर. दिस इज नथिंग बट योर आउटपुट टर्म. ओके, इसको बताने का रीजन क्या था देखिए अभी एक बार. बिकॉज वी विल बी डेवलपिंग लॉग एंड एंटी लॉग एम्पलीफायर. सो नाउ सी दिस. वेल, कमिंग टू द पॉइंट, व्हेन आई से इंटीग्रेटर, जब मैं बोलता हूँ कि एक इंटीग्रेटर है, सो उसका मतलब क्या होता है? आउटपुट वोल्टेज इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इंटीग्रल ऑफ इनपुट. ये होता है इंटीग्रेटर. सो उसी तरीके से डिफरेंशिएटर क्या होता है? वी नॉट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डी बाय डीटी ऑफ वी इन. इज दिस क्लियर? समझ में आ रहा है? So this is what a differentiator is. This is what a differentiator is. Okay. When I say a log amplifier, एक log amplifier जब होता है, okay. So V naught क्या होना चाहिए? V naught will be directly proportional to what? Log of V in. So this is what you should know. ठीक है, आपने log amplifier आपने simulate भी किया होगा using your virtual lab, तो वहाँ पे आपने देखा होगा. You will be getting this kind of an expression. Theory अगर आपने देखा तो वहाँ पे आपको समझ में आ गया. V naught is directly proportional to log of V in. So when I say anti log amplifier, anti log भी होता है. So log होगा तो anti log भी होगा. So what about anti log? V naught will be directly proportional to what? Yes, summation of V in. So बस इन चीजों को आपको यहाँ पे ध्यान देना है. ठीक है? So बताइए, अगर मुझे इंटीग्रेटर से डिफरेंशिएटर बनाना है तो कॉम्पोनेंट्स तो सेम होते हैं, बस वॉट इज दैट इज चेंजिंग इज आर एंड सी. सो दीज आर द टू कॉम्पोनेंट्स दैट आर गेटिंग इंटरचेंज्ड. हाँ यार, आप बताइए एक बार. अभी मैंने सर्किट दिखाया था आपको इंटीग्रेटर डिफरेंशिएटर का. यस सर. ओनली थिंग इज हैपनिंग इज आर एंड सी आर गेटिंग इंटरचेंज्ड. व्हाट अबाउट लॉग एंड एंटी लॉग? व्हाट अबाउट लॉग एंड एंटी लॉग? व्हाट आर द कॉम्पोनेंट्स दैट आर यूज्ड इन दिस? Okay, fine. So if you talk about the components that we have, one is resistor and one is a diode. ठीक है? So these two, अगर इन दोनों को हम इंटरचेंज करेंगे, so क्या हो जाएगा? If log है, तो पहले R होगा, उसके बाद डायोड आएगा. If I interchange that, that will turn out to be your anti-log amplifier. Okay? So we'll see this log and anti-log. I believe we'll take 5 minutes to discuss this. So we can discuss कर लेते हैं. So first one is log amplifier. Okay, circuit program, negative terminal, positive terminal. Positive will be grounded. So this is R and this is the diode D. So this is nothing but your log amplifier. अच्छा, अब मुझे एक्सप्लेन करो कि कैसे आएगा आपको जो एक्सप्रेशन जो था. दिस इज वी इन एंड दिस इज नथिंग बट माय वी आउटपुट. नाउ जस्ट टेल मी हाउ विल यू गेट दैट एक्सप्रेशन कि वी इनपुट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लॉग ऑफ आउटपुट. सॉरी, आउटपुट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लॉग ऑफ इनपुट. यस, बताइए कैसे आएगा वो एक्सप्रेशन. यस, एनीवन? चलो, कैन आई कॉल दिस एज अ नेगेटिव फीडबैक कॉन्फ़िगरेशन? क्या मैं इसको नेगेटिव फीडबैक बोल सकता हूँ? दिस इज अ नेगेटिव फीडबैक कॉन्फ़िगरेशन. ओके, फाइन. सो व्हेनेवर आई हैव अ नेगेटिव फीडबैक कॉन्फ़िगरेशन, आई कैन यूज द कॉन्सेप्ट ऑफ वर्चुअल ग्राउंड. अगर वर्चुअल ग्राउंड यूज करेंगे तो यहाँ का पोटेंशियल कितना हो जाएगा? यहाँ का पोटेंशियल हो जाएगा 0 वोल्ट्स. यस, एंड दिस इज नथिंग बट माई वी नॉट. ये है मेरा आउटपुट वोल्टेज. ओके,
सो मुझे बताइए व्हाट अबाउट द करंट डायरेक्शन, वी आई से जीरो पे होगा या जीरो से वी आई पे होगा? इट विल बी फ्रॉम वी आई टू जीरो, दिस विल बी द करंट डायरेक्शन, यस? सो आई एम कॉलिंग दिस करंट एज आई, ओके? यही सेम करंट डायोड के थ्रू भी फ्लो करेगा, द सेम करंट विल बी फ्लोइंग थ्रू माई डायोड, आया ना? बताइए भैया, यस हेलो, the same current will be flowing through the diode. Q, because there will not be any current entering into this non-inverting term, sorry, inverting term. So, pura jo current hoga, yahan pe jo current hai, as it is, wahi current yahan pe flow karega. So, there is one popular equation that we have seen, the current flowing through the diode. Expression aapko yaad hai, in the initial classes of analog, jab humne discuss kiya tha, basics mein, us time pe humne derive bhi kiya tha, the diode current equation, ID is equivalent to, किसी को याद है? ID is equal to the reverse saturation current into V power VD, voltage across the diode by zeta VT minus 1. याद है आप लोगों को एक्सप्रेशन मैंने डिराइव किया था ये? Yes sir. Okay. So forward bias के लिए we had an approximation. And the diode is forward biased. जब आपका diode forward biased होता है, so we have an approximation. So what is that approximation? Is ID, current flowing through the diode, is equal to I naught into e power VD by zeta VT. So this is the approximation that we have seen. Okay, जब आपका diode forward biased होता है, इसको हमने derive करके देखा था. Reverse biased में क्या होता है? Negative quantity. All these things we have seen. Okay, so this is nothing but my ID over here. So मुझे बताइए, what is the potential over here? The potential here is zero. And what is the potential here? The potential here is V naught. Okay, so क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ? Zero minus V naught is equivalent to V D, the voltage across the diode. क्या लिख सकते हैं ऐसे? Zero minus V naught is equivalent to the voltage across the diode, that is VD. Hello? Yes. Is this equation clear? Okay, fine. If this equation is clear, तो मुझे बताइए, I need VD. VD कैसे आएगा बताइए एक बार. इस equation को आप देखिए, यहाँ पे जो हमने equation लिखा है. So just focus on this equation. Just to know what is this VD that you will get. What is this VD? This equation VD कहाँ पर है? E to the power of यहाँ पर है. तो VD कैसे आएगा बताइए एक बार. I'll be writing the expression. आप मुझे बताना कि सही है या गलत है. Okay? So let me write on this VD is equal to zeta VT. Dependent of ID by I naught. Is this clear? Yeah. Okay, fine. ID by I naught. देखिए एक बार. Is this clear? ID by I naught. Okay. So this is what you have as VD. I hope इसके बाद तो आप क्लियर हो गए. What is VD? Simple and substitute here. So V naught is equal to माइनस ऑफ वी डी. माइनस ऑफ वी डी कितना हो जाएगा? जीटा वी टी एल एन ऑफ आई डी बाय आई नॉट. लेकिन मुझे रिक्वायर्ड क्या था? व्हाट वाज माय रिक्वायरमेंट? माय रिक्वायरमेंट वाज वी नॉट शुड बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लॉग ऑफ इनपुट. ये मेरा रिक्वायरमेंट था. सो व्हेन आई से लॉग एम्पलीफायर, सो दिस इज व्हाट आई एक्सपेक्ट, राइट? आउटपुट शुड बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लॉग ऑफ इनपुट. Yes? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, अब मुझे बताइए, how can I eliminate this, how can I get this VI term inside this bracket? इस bracket के अंदर, how can I get this VI term? कैसे आएगा बताइए एक बार. What is this ID? क्या ID और ये जो I है, क्या दोनों same है या नहीं बताइए? The current that is flowing through the diode and the current that is flowing in this branch, क्या दोनों सेम है या नहीं? हेलो. यस सर, सेम है. यस सर, दोनों सेम है.
राइट। सो कैन आई राइट, क्या मैं आई डी को ऐसे लिख सकता हूँ, आई डी इज इक्वल टू वी आई माइनस जीरो डिवाइडेड बाय आर, वी आई माइनस जीरो डिवाइडेड बाय आर, कैसे ऐसे लिख सकते हैं? यस, कैन आई सिंपली प्लग इन दिस, इन दिस इक्वेशन, इस आई डी को यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, तो क्या हो जाएगा, वी नॉट विल बी इज इक्वल टू माइनस ऑफ जीटा वी टी एल एन ऑफ वी आई by R into I naught. Is I naught is the reverse saturation current. Is this clear? Hello. Yes, sir. Okay. So can now can I say that my output is directly proportional to the log of input? Hello. Hello. Is this point clear? V naught is directly proportional to log of Vi. Okay, fine. So this is okay. So, देखिए अभी हमने यहाँ पे डायोड यूज किया था. Sometimes what happens is in some textbooks they also give BJT in place of this diode. Diode के place में क्या मिलता है आपको, BJT मिलता है. Okay? So in that case also you can analyze it, or else this diode explanation is enough. Okay? So अभी anti-lock में क्या होगा, this diode and resistance will be interchanged. इन दोनों को हम interchange करेंगे, and I want that कि आप खुद करें उस चीज को. Okay? So let me draw the circuit and I want you people to analyze it. वो तो और भी इजी है, हाउ डू यू हैव टू स्टेप्स एंड फाइनली यू कैन गेट द रिजल्ट. सो वन सेकंड. एंटी लॉग एम्पलीफायर. एंटी लॉग एम्पलीफायर. सो दिस इज माइनस प्लस. यहाँ पे आएगा आपका डायोड, यहाँ पे आएगा रेसिस्टर. सो दिस इज इनपुट एंड दिस इज नथिंग बट माय आउटपुट. सो नाउ व्हाट इज आर वी एक्सपेक्ट, इज आउटपुट शुड बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द रियल वैल्यू ऑफ वी एन. सो दिस इज व्हाट यू हैव टू डिराइव, एंड मैं चाहता हूँ कि आप लोग खुद करो इस चीज को एंड यू विल इजीली गेट द रिजल्ट. इट्स नॉट अ बिग टास्क टू गेट दिस रिजल्ट. अभी आप लोगों को समझ में आ गया हाउ टू हैंडल दिस ऑप एम्प एंड ऑल दिस स्टफ, सो दैट इज इजी टू गेट दिस एक्सप्रेशन. ओके, सो आई होप आप लोगों ने कर लिया होगा. आई मीन यू माइट हैव डन दिस एक्सपेरिमेंट. See, this is what the theory part is. आप लोगों ने एक्सपेरिमेंट तो किया ही है वैसे, but still अभी हमने डिस्कस कर लिया, तो let me repeat this part. So this is R and D. You can see that it is nothing but simply a log amplifier. And anti-log में क्या होगा? These two will be interchanged. बस इसी स्टॉप पर ध्यान रखना. Okay? And simulation wise, when it comes to simulation, simulation किया होगा आप लोगों ने? Yes? Hello? Hello? Yes, sir. Simulation kiya hoga, and you know kiya hai, and everything is given over here, instructions, everything is given. Dekho, pehle to aapko dekh ke karna padta tha. Agar aap logon ne ye circuit nahi padha hota, to you would have seen this instruction set and ki kahan pe kisko connect karna hai. Or else you know the circuit very well. You know the circuit very well. Okay. So what is that? You know is this will be ye jo diode hoga, this will be coming in the feedback path, and ye jo resistance hai, this will be coming in series with the input. ओके, सो उस तरीके से आप इस चीज को कनेक्ट कर सकते हैं, एंड यू नो दिस कनेक्शन ऑल दिस थिंग्स, सो आई विल नॉट गेट इनटू डिटेल्स अबाउट दैट थिंग. ओके, सो दिस वाज लॉग एंड एंटी लॉग एम्पलीफायर. द रीजन फॉर डिस्कसिंग दिस वाज एज यू हैव दिस इन योर लैब सेक्शन. ओके, सो देयर इज लास्ट टॉपिक जो हम डिस्कस करते हैं आज का, दैट इज अ डिफरेंशियल, नॉट डिफरेंशियल एम्पलीफायर, इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर. अगेन अ इजी टॉपिक, इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर. एक चीज बताइए मुझे आप लोग,
ऑप एम्प इज इट डिफिकल्ट और इजी फॉर आपको, क्या लग रहा है, आसान लग रहा है कि टफ लग रहा है? हेलो हेलो हेलो, मैं यस सर, क्वेश्चन वाज कि आप ऑप एम्प्स जो क्या पढ़ रहे हैं आप लोग, इनिशियली बोल रहा था दिस इज द इजीएस्ट टॉपिक दैट यू कैन सी ऑप एम्प, बिकॉज़ सिंपल से हम देखते हैं कि अच्छा मुझे अगर वर्चुअल ग्राउंड का कांसेप्ट लग सकता है तो उसके बाद इट इज जस्ट सिंपली सर्किट एनालिसिस, केसीएल के लगा एंड गेट द आउटपुट एक्सप्रेशन. सो इज इट इजी और डिफिकल्ट? इजी सर. चलो ठीक है, कोई बात नहीं, लग रहा है तो ठीक है, नहीं लग रहा है तो मेबी दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम दैट यू आर स्टार्टिंग दिस ऑपरेशनल एम्पलीफायर, सो दैट इज द रीजन यू माइट फील बिट थोड़ा सा टफ, बट ऐसा कुछ नहीं है. सो लेट मी ड्रॉ दिस इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर. सी इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर, दिस दिस एंटायर थ्योरी सेक्शन यू विल बी स्टडीिंग दिस इन योर मेजरमेंट्स कोर्स, आपका जो मेजरमेंट्स का कोर्स है वहां पे आप इसके बाद डिटेल में पढ़ेंगे. But still, let me tell you about this outline about this instrumentation amplifier. Yeah, it is mainly used to amplify the weak signals. A transducer, क्या होता है बताइए आप लोग पहले मुझे. What is a transducer? What is a transducer? Yes, anyone? What is a transducer? A transducer क्या होता है? It is something which converts a non-electrical signal to an electrical signal. Yes. Hello. Okay. आप लोगों ने पढ़ा तो होगा at least कि transducer क्या होता है. Okay. So transducer is something that converts a non-electrical signal to an electrical signal. That is what a transducer is. And transducer का जो signal होता है that is very small. The strength of the transducer is the strength of the signal is very small, which has to be fed. तो एक्चुअली क्या होता है, हमें उस सिग्नल को एम्पलीफाई करना होता है. वहां पे बेसिकली हम क्या यूज करते हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर यूज करते हैं. ओके, सो दिस इज व्हाट एन एग्जांपल, दिस इज हाउ वी इंप्लीमेंट यूजिंग एन ऑप एम्प. सो आई वोंट बी गेटिंग इनटू डिटेल, आई वोंट बी गेटिंग इनटू डिटेल अबाउट द इंस्ट्रूमेंटेशन एम्पलीफायर, बट आई विल एक्सप्लेन यू दिस कि यहां पे ये सर्किट कैसे वर्क कर रहा है. सो दिस इज VI1, दिस इज नथिंग बट VI2. बेसिकली इट इज अ डिफरेंशियल एम्पलीफायर, basically a differential amplifier will this will be amplifying the difference of the two signals. So these are the two inputs, jinka jo difference hoga that difference will be amplified at this output side. अब मुझे बताइए क्या सर्किट देखने में कैसा लग रहा है, इज इट लुकिंग इजी और डिफिकल्ट? हेलो, डिफिकल्ट थोड़ा थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है. चलो फाइन, आपको लग रहा है कि थोड़ा डिफिकल्ट है. सो लेट मी स्प्लिट दिस इनटू सम पार्ट्स ओवर हियर. ओके, सो दिस इज माइनस, दिस इज प्लस. प्लस को इनपुट दिया जा रहा है, दिस इज ग्राउंडेड, this is output and this is input. बताइए कौन सा सर्किट है एक बार, what is the circuit that I have drawn here? This is R2 and this is R1. ये कौन सा सर्किट है बताइए मुझे एक बार. नॉन इनवर्टिंग एम्पलीफायर. दिस इज अ नॉन इनवर्टिंग एम्पलीफायर. तो अब मुझे बताइए सिर्फ इस पे फोकस करना, यहाँ पे जो है दिस इज अ इनपुट टर्मिनल विच इज गिवन टू द पॉजिटिव टर्मिनल, नेगेटिव टर्मिनल जो है
कहाँ से कनेक्टेड है, दैट इज कनेक्टेड टू द ग्राउंड बिटवीन यू हैव अ रेसिस्टेंस, एक और रेसिस्टेंस है फीडबैक पाथ में। तो क्या आप मुझे बताओ कि यहाँ क्या आप आउटपुट बता सकते हो V01? अच्छा मुझे बताओ इसका आउटपुट क्या होता है नॉन इनवर्टिंग एम्पलीफायर का, व्हाट इज आउटपुट ऑफ अ नॉन इनवर्टिंग एम्पलीफायर? -R2/R1 × V input. It's for inverting, non-inverting में पूछता हूँ, जो आपने बताया वो inverting amplifier. Vi × 1+R2/R1. 1+R2/R1 × Vin. Yes, यही होता है। अब मुझे बताओ सिर्फ और सिर्फ ये जो ऊपर जो op amp है, ये जो connection है, इस पे आप देखिए, isn't it looking like an non-inverting amplifier? R2, R1 ground. इनपुट इसको भूल जाओ, इसको मत फोकस करो, सिर्फ और सिर्फ इस पे देखिए आप, लग रहा है नहीं लग रहा है? हेलो, यस सर, यहाँ पे जो मैंने ड्रॉ किया है और यहाँ पे जो ऊपर जो ऑप एम्प है, इजंट इट लुकिंग लाइक दैट? सो यहाँ पे आप V01 का आउटपुट बता सकते हैं डायरेक्टली? V01 का आउटपुट आप डायरेक्टली बता सकते हैं अभी? व्हाट इज V01? 1+R2/R1 × Vi1. Yes? तो उसी तरीके से नीचे जो ऑप एम्प है, क्या ये भी नॉन इनवर्टिंग एम्पलीफायर है? क्या ये भी नॉन इनवर्टिंग एम्पलीफायर है या नहीं, बताइए? Yes, sir. Output is given to positive terminal. Yes, sir. R1 is grounded. R2 feedback path में लगा हुआ है। अब मुझे बताइए क्या V02 हम बता सकते हैं? What is V02? Same expression आएगा, 1+R2/R1 × input क्या है यहाँ पे? Input is Vi2, because दो different inputs हैं, इन दोनों का जो difference है इसको मुझे यहाँ पे amplify करना है on this particular side. यहाँ पे output क्या आएगा बताइए, बताइए what is the output on this side? That is interesting. अब ये circuit कैसा दिख रहा है मुझे बताइए एक बार। ये दो resistances same है और ये दो resistances same है, isn't it looking like a subtractor? Yes sir. Hello. Yes sir. Subtractor. Okay. Subtractor से भी पहले हमने एक और point discuss किया था, that was differential amplifier. Subtractor तब होता है जब सारे resistances same होते हैं, nothing but यहाँ पे जो चार resistances हैं, जब ये चार resistances same होंगे तो उस केस में directly लिख दूंगा कि that is V02 − V01, यहाँ पे output में directly लिख दूंगा। लेकिन यहाँ पे देखिए ये दो रेसिस्टेंसेस सेम है, ये दो रेसिस्टेंसेस सेम है, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, दिस आउटपुट इज आउटपुट ऑफ अ डिफरेंशियल एम्पलीफायर? हेलो, याद नहीं आ रहा, डिफरेंशियल एम्पलीफायर, लेट मी सी, आई थिंक इस we don't have that in this slide. Fine. तो बस ये ध्यान दीजिए कि यहाँ पे जो चार resistances हैं R3, ये दोनों सेम हैं, R4, ये दोनों सेम। अगर इन चारों resistances सेम होते तो उसको डायरेक्टली बोलते हैं subtractor, तो उस केस में डायरेक्टली V0 लिख सकता था कि V02 − V01. But यहाँ पे जो है, this is output of a differential amplifier. जब भी आपके पास differential amplifier होता है, इसका जो output expression होता है, वो क्या होता है? That is R4, nothing but यहाँ पे जो resistance है, feedback path, और यहाँ पे जो ground पे जो connected है, वो R4/R3 into difference. अभी difference क्या है? V02 − V01. समझ में आ रहा है आपको? V02 − V01. Let me take a new slide. Let me write down there. जो output final output आएगा, output will be R4/R3 × V02 − V01. Here? Hello? Yes, sir. Okay. So, यहाँ पे आप देखिए, what is R3? R3 is this resistance. Okay. And R4 कौन सा है? ये वाला resistance है. So, ये जो output होता है, so this is what the output will be. This is what the output will be. And as I said, कि subtractor की तरह behave करेगा अगर चारों रेसिस्टेंस सेम होते हैं। अगर चारों रेसिस्टेंस सेम होंगे मतलब
R3 will be equivalent to R4. So, in case, mein directly output will be equivalent to V02 minus V01. Is this clear? And yahan pe agar main isko aur expand karke likhu, R4 divided by R3. R4 divided by R3. What is V02? Bataiye ek baar. What is V02? 1 plus R2 by R1 into VI2. और यहाँ पे क्या 1 plus R2 by R1 into VI1. क्या इन दोनों में 1 plus R2 by R1 common है? Do I have this as common term? 1 plus R2 by R1? Yes, sir. Yes, तो इसको हम कैसे लिखेंगे? 1 plus R2 by R1 into VI2 minus VI1. So what is basically a instrumentation amplifier is, it is trying to amplify the difference of the two inputs. Nothing but, can I call this as a gain now? Kya main isko gain bula sakta hu? Yes, I can call this as a gain. Right? Difference is being amplified with this particular gain factor. And I can adjust this gain by simply changing these resistances. R2, R1 ko change karke, ya R3, R4 ko change karke, I can amplify this as much as I want. Is this clear? So this is a simple circuit that is nothing but an instrumentation amplifier. दो सर्किट लुक्स थोड़ा सा पूरा हमने एक साथ ड्रॉ किया इसलिए आपको ऐसा लग रहा है, और इसको आप ब्रेक करके देखोगे तो ये जो दो ऑपरेशन एम्पलीफायर है, दिस इज अ नॉन इनवर्टिंग एम्पलीफायर एंड दिस इज आल्सो नॉन इनवर्टिंग एम्पलीफायर. दोनों को यहाँ पे कॉमन ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया. अगर कॉमन ग्राउंड नहीं होता तो इस तरीके से अगर मैं कनेक्ट करती हूँ इसको, वन सेकेंड टू मेक इट सिंपल कि आपको आसानी से समझ में आ जाए. देखिए अगर इसको मैं ऐसे कनेक्ट कर दू सेपरेट ग्राउंड, और इसको मैं लेके सेपरेट ग्राउंड पे कनेक्ट कर दूं, अब मुझे बताइए अभी क्लियरली आपको दिखाई दे रहा होगा ये वाला सर्किट? यस, इजंट इट क्लियरली विजिबल कि R1 इज ग्राउंडेड? यस सर. ओके, तो इस सर्किट में क्या किया था, दोनों को कॉमनली दे हैव ग्राउंडेड, दोनों को कॉमनली, बिकॉज ग्राउंड कॉमन हो सकता है, राइट? तो इन दोनों को दे हैव कनेक्टेड, एंड दोनों को कनेक्ट करके दे हैव कनेक्टेड इट टू ग्राउंड. ओके, is this clear? So this is nothing but a non-inverting amplifier. A non-inverting amplifier, उसके बाद में differential amplifier. That's it. Non-inverting amplifier हमको अच्छे से पता है. This is also non-inverting amplifier. Differential amplifier ये भी हमको अच्छे से पता है. बस इन दोनों का जो output है, that is given as an input to a differential amplifier, and उसका output मुझे देखना है. That is nothing but a simple instrumentation amplifier. Clear? So ये सारे हो गए आपके easy topics. So let me tell you. So there is one topic left, non-linear application, that is mono shoot, that we'll see. And in the next class we'll start. देखो बताया था topics क्या क्या बचे हैं op amp में. One is active filters, controllers बाकी हैं, oscillator and A to D conversion, analog to digital conversion. So ये जो सारे हैं hardly they will take one class for each topic. So in 4 to 5 classes this op amps खत्म हो जाएगा आपका पूरा जो ऑपरेशन एम्पलीफायर. एज फार एज योर आरक्यू सिलेबस इज कंसर्न, वी आर डन विल बी डन विद योर सिलेबस कमिंग 3-4 क्लासेस. आपका पूरा जो ऑप एम्प है वो खत्म हो जाएगा. इज दैट क्लियर? हेलो. यस सर. ओके, एंड मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ प्लीज आप थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, बिकॉज अभी हम डिस्कस करते जा रहे हैं, अभी मैं देख रहा हूँ तो बहुत सारे टॉपिक्स यू नीड टू रिवाइज, रिवाइज करना बहुत जरूरी है बोल रहा हूँ. इज दिस क्लियर? सडनली दे विल कॉल यू फॉर एग्जाम्स. ठीक है सिलेबस, हाँ मैं बता रहा हूँ ना, सिलेबस इट इज गिवन एज 42 क्लासेस यहाँ पे इन्होंने आरक्यू के सिलेबस से दे रखा, आरक्यू के अकॉर्डिंग दे रखा 42. लेकिन अभी तक ऑलमोस्ट आई एम टेकन सम अटेंडेंस देखा जाए तो सम 57 या 58 क्लासेस हो गए हैं अभी तक. ठीक है, एंड स्टिल अभी भी चलेगा ये, बिकॉज MOSFET डिस्कस करना, MOSFET आई विल बी टेकिंग अ पीपीटी, बिकॉज बीजेटी हमने डिस्कस कर रखा है, सेम वही टॉपिक्स आपको MOSFET में देखेंगे, बायसिंग हो गया, स्मॉल सिग्नल मॉडल हो गया, इक्विवेलेंट मॉडल, ऑल दोस थिंग्स. सो फॉर MOSFET आई विल बी टेकिंग अ पीपीटी एंड उसको हम खत्म कर देंगे. MOSFET MOSFET जल्दी हो जाएगा, सो दैट इज नॉट एन इशू. ओके, सो सिलेबस बहुत लेंदी है. ओके, सो आई एम टेलिंग यू सडनली people can call you for an exam, exam ke suddenly bula lenge aap log ko, so you will not find sufficient time to revise all these things. padhne ke liye bol raha hai, just syllabus se dekho ki ha bhai kya kya hai syllabus mein, at least go through that syllabus, at least kya pata rahe ki ha bhai these are the topics that I need to study. Okay, so let me stop it here. So it's 21, okay, that ends once again.
सॉरी यस हाँ बोलिए। सी लेट मी टेल यू वन थिंग, आपके जो सीनियर्स हैं उनका जो रिजल्ट जो था ईएमएफटी का रिजल्ट जो था वो बहुत मतलब बहुत इन अ सेंस बहुत सारे लोग का बैक आ गया था उस सब्जेक्ट में। ठीक है, दो इट इज अ इजी सब्जेक्ट देखा जाए तो, दो इट इज अ इजी सब्जेक्ट ईएमएफटी, बट बहुत लोगों का उस सब्जेक्ट में बैक आ गया। तो मैं बोल रहा हूँ कि उस सब्जेक्ट का थोड़ा सा ध्यान दीजिए प्लीज। ठीक है, EMFT and as far as also a core subject that is circuit analysis. Circuit analysis भी easy है, that is the base of electrical engineering. So obviously वो subject अच्छा होना चाहिए। तो उस subject में हम थोड़ा सा और confident होते हैं। लेकिन last time I saw the paper, जो आपके का paper था, I was giving exam duty and at that time I saw the paper. Paper was completely twisted. It was not a direct question that was asked in the examination. ठीक है? So इन दो subjects का जो होता है थोड़ा रिजल्ट जो है ऊपर नीचे हो जाता है इफ यू आर नॉट प्रिपेयर्ड वेल। तो इन दो सब्जेक्ट्स का आप अच्छे से प्रिपेयर करें। किसका ईएमएफटी का सिलेबस लेंदी है, क्या बात कर रहे हो, सबसे छोटा सिलेबस अगर मुझे पूछा है ना पूरे इस सेमेस्टर में दैट इज एनालॉग। हाँ एनालॉग का सिलेबस मैं तो खुद ही बोल रहा हूँ, मैं तो खुद ही बोल रहा हूँ। मुझे लगता है बहुत सारे सब्जेक्ट्स में सिलेबस भी खत्म हो गया होगा आप लोगों का, बट या अभी ये चलेगा एनालॉग, नेक्स्ट 10 क्लासेस और चलेंगे एनालॉग पे। 10 क्लासेस मतलब 2-3 वीक्स दिस विल रन एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इसलिए बोल रहा हूँ, देखो डायोड हमने पढ़ा चुका हूँ, बीजेटी में बहुत टाइम दिया आप लोगों को बीजेटी एक्सप्लेन करने में। डायोड्स में भी यू वोंट बिलीव आई हैव ऑलमोस्ट टेकन 17 या 18 क्लासेस दिए थे सिर्फ डायोड्स पढ़ाने के लिए। लेकिन आरटीयू के सिलेबस के हिसाब से दे हैव असाइंड ओनली 4 आवर्स, 4 घंटे में डायोड्स फिनिश करना था। बट मैंने ऑलमोस्ट 17 to 18 क्लासेस लिए। ठीक है, आई टोल्ड यू दैट ऑनलाइन था तो वी हैड दैट फ्लेक्सिबिलिटी कि हम क्लासेस ज्यादा ले सकते हैं कम भी ले सकते हैं। बट आई हैव टेकन मेनी क्लासेस डायोड के लिए, बीजेटी के लिए मैंने बहुत डिस्कस किया है। एंड उसके बाद में स्टार्टेड विद डिफरेंशियल एम्पलीफायर, मल्टी स्टेज, ओके, पावर एम्पलीफायर हमने डिस्कस कर रखा है, ऑपरेशन एम्पलीफायर स्टार्ट किया उसके बाद में। ओके, सो लास्ट 10 to 15 क्लासेस से हम ऑपरेशन ऑप एम्प से डिस्कस कर रहे हैं। सो आई हैव डन जस्टिस फ्रॉम माई साइड मुझे लगता है, बट प्लीज आप अपने साइड से भी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अभी पूरा खत्म नहीं हुआ है, मॉस्टर डिस्कस करना है वैसे मुझे भी। सो प्लीज थोड़ा सा अटेंशन दीजिएगा सिलेबस पे। तो एज आई वॉज टेलिंग नॉट ओनली एनालॉग, ठीक है, बट जो आपका सर्किट एनालिसिस है एंड ईएमएफटी है, तो उस पर भी आप थोड़ा सा स्पेशल ध्यान दीजिए। किसी स्टूडेंट का मेरे पास मैसेज आया था कि सर एग्जाम्स होंगे क्या इस बार, सो इस बार लिख लो पक्का 100% एग्जाम्स होंगे आप लोग के, बता रहा हूँ। ठीक है, सो लास्ट टाइम यू हैड सम लग्जरी के आराम से आप घर बैठे बैठे आप प्रमोट हो गए हो, बट दिस टाइम दैट इज नॉट द सिचुएशन बिकॉज ऑफ फाइनल ईयर एग्जाम्स। सर बिकॉज फाइनल ईयर के एग्जाम्स ऑलरेडी आर टू सक्सेसफुली कंप्लीट करवा चुके हैं, सो डेफिनेटली आपके एग्जाम्स होंगे, सो इस चीज का थोड़ा ध्यान रखें।